अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, दायमी नज़ला जो कि मोस्टली एलर्जिक फ्लूज़ होते हैं। मुख्तलिफ़ लोगों को जो है वो मुख्तलिफ़ चीज़ों से एलर्जी होती है। किसी को डस्ट एलर्जी होती है, लेडीज़ को जैसे घरों में काम करती हैं डस्टिंग वगैरह करती हैं उससे उनको जो है वो एलर्जी हो जाती है। कुछ लोगों को परफ्यूम से एलर्जी होती है, परफ्यूम लगाने से जो है वो उनको फ्लू हो जाता है। कुछ लोगों को जो है वो एनवायरमेंटल पोल्यूटेंट से एलर्जी होती है, स्मोक से एलर्जी होती है। तो बहुत सारी इस तरह के इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हैं कुछ जिनसे कि हमें एलर्जी हो सकती है और हमें फ्लू हो जाता है। और बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं होता, लेकिन अगर थोड़ी सी भी हम लोग तवज्जो दें तो हमें पता चल सकता है कि हमें किस चीज़ से एलर्जी हो रही है। तो इस चीज़ से जो है वो दूर रह कर के हम लोग अपने उस एलर्जिक रिएक्शन से जो है वो बच सकते हैं। लेकिन समटाइम्स जो है वो ऐसा पॉसिबल नहीं होता है, क्योंकि जिनको डस्ट एलर्जी है, लेडीज़ को घरों में काम कर रही हैं या मेल मेंबर जिन्होंने अपनी ड्यूटी पे जॉब के लिए उन्होंने जाना है बाहर, तो डेफिनेटली इन चीज़ों से वो बच नहीं सकते हैं, अवॉइड नहीं कर सकते हैं। किसी हद तक प्रिकॉशंस वगैरह ली जा सकती है मास्क वगैरह लगा करके, लेकिन डेफिनेटली वो जो पार्टिकल्स हैं वो हमारी नोज़ में जाते हैं, हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक में जा रहे हैं, तो वहाँ जा कर के वो जो है ना वो फ्लू कॉज कर रहे हैं। तो वो दायमी नज़ला जो कि बहुत अरसे से है, बहुत सालों से है, आप लोगों को इवन 4-5-6 ईयर्स से भी है, और आप लोग जो है वो मेडिसिन ले करके एंटी एलर्जिक मेडिसिन भी जब तक लेते रहते हैं आप लोग ठीक रहते हैं। और बाय द एंड क्या होता है कि फिर वो भी जो डोज नॉर्मली आप लोग ले रहे होते हैं वो भी आप लोगों को जो है वो अफेक्ट नहीं कर रही होती है, तो डबल डोजेजेस लेना पड़ती हैं एंड सो फॉर। तो जनाब वो फ्लू, वो ज़ुकाम, वो एलर्जिक फ्लू जो कि बहुत अरसे से है, आपको जान नहीं छोड़ रहा है, मेडिसिन से भी ठीक नहीं हो रहा है, तो मैं उसके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही सिंपल सी एक होम रेमेडी। उसके लिए आप लोगों ने करना क्या है, ये देखिए जी, ये क्या है मेरे पास, इलायची। ठीक है, इसको जो है वो ये काली इलायची भी कहते हैं, गरम इलायची भी इसको कहते हैं, और जनाब ये गरम मसाले के अंदर जो है ना ये होती है, बड़ी इलायची भी जो है वो इसको कहा जाता है। तो जनाब जी आप लोगों ने करना क्या है, सिंपली ये वाली जो ब्लैक वाली इलायची है इसको ले लेना है, इसे ओपन करना है, खोल लेना है। सीड्स इसके अंदर ही मौजूद रहेंगे। ओपन करके जो है वो सिंपली आपने इसको अपने मुंह में रख लेना है, जस्ट लाइक आ कैंडी जो है वो आप इसको जो है ना वो सक करते रहेंगे जैसे कि कैंडी होती है ना। तो इसका एक्सट्रैक्ट जो है वो जाना चाहिए आपकी बॉडी के अंदर, आपके मुंह के अंदर जो है ना इसका एक्सट्रैक्ट जाना चाहिए। तो चबाना नहीं है आप लोगों ने, पानी के साथ इसको निगलना नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। इसको ओपन कर लेना है, मुंह में रख लेना है, आप जो है वो इसको सिंपली सक करते रहेंगे। ठीक है, जब आपको लगेगा कि इसका टेस्ट जो है वो ख़त्म ऑलमोस्ट एंड हो चुका हुआ है, तब जो है वो आप इसको निकाल देंगे। तो डेली बेसिस पे जो है वो आपने करना है इसको। तो इंशाल्लाह जो है वो आप लोग देखेंगे कि विद इन डेज जो है वो आप लोगों का वो जो दायमी नज़ला था जो कि आपकी जान ही नहीं छोड़ रहा था, मेडिसिन से नहीं आप परेशान हो रहे थे कि शायद ये इनक्योरेबल है, तो इंशाल्लाह वो क्योर हो जाएगा। ठीक है, इस तरह की वीडियोज़ को